हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं डेनिम टैबलेट के बारे में, जो कि एंटी कफ टैबलेट होती है। ये 3 साल्ट से मिलकर बनी होती है। टरब्यूटालाइन सल्फेट, ब्रोमैक्जिम हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनेरामाइन टैबलेट। ये टैबलेट कफ में और जुखाम, खांसी और नज़ला जैसी दिक्कत में यूज किया जाता है। इसको एडल्ट दिन में 2 बार ही यूज कर सकते हैं। ज़्यादा यूज करने से मचली, उल्टी, पेट में दर्द ऐसी समस्याएं आ सकती हैं। सर में दर्द भी आ सकता है। इसलिए डॉक्टर से कंसल्ट करके ही इस दवा का ज़्यादा यूज करें, नहीं तो दिक्कत बढ़ सकती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एवं सब्सक्राइब कर